क्या किया आपने? मेरी बहन को छोड़ दो। तब ये पुलिस वाली कहती है अभी तो मैंने सिर्फ टीवी तोड़ा है, कल हफ्ता नहीं मिला तो तुझे भी फोड़ दूंगी, और फिर चली जाती है। गाइस अगले दिन वो एक चाय की रेडी लगा लेते हैं तो वो पुलिस वाली वहाँ भी आ जाती है और हफ्ते के नाम पर फिर से मारने लगती है। तब लड़का कहता है मैम आपको सरकार पेमेंट तो देती है, तो पुलिस वाली उस लड़के को थप्पड़ मारती है और लड़की से बोलती है अब तू अपने भाई को थाने से छुड़ा कर ले जाना, और उसे पुलिस स्टेशन ले जाने लगती है। लेकिन अब आगे पुलिस वाली के साथ जो हुआ उसे देखने से पहले वहाँ उस एरिया के IPS ऑफिसर आ जाते हैं और उस पुलिस वाली को सस्पेंड करके जेल भेज देते हैं।